की हानि मंदिर याद दिलाता है। कैसे भूले धर्म की हानि मंदिर याद दिलाता है। खिलाफ लोगों को भड़काते हो। मैं उन लोगों को यही कहना चाहता हूं, बाबर, अकबर, हुमायूं, औरंगजेब जैसे पापियों के लिए हमारे दिल में आप कभी प्रेम प्रकट नहीं कर सकते। और भारत में जब जब आप औरंगजेब और बाबर की तारीफ करोगे तब तब भारत में आपको भगा भगा कर मारेंगे, ध्यान रखना। बोल भारत माता की। मुझे किसी धर्म से परहेज नहीं है, इसलिए मैं यही कहता हूं कि कोई धर्म बुरा नहीं है, पर धर्म के अगर कुछ पापी बुरा है तो उनकी बुराई करना आप भी सीख लो। हमारे धर्म में रावण बुरा था, हम पिछले कई लाखों वर्षों से रावण को हर वर्ष जलाते हैं। हमने नहीं कहा रावण हमारा बाप है, पर तुम्हारा बाबर बाप कैसे हो गया? बोल सियावर रामचंद्र भगवान की। धर्म बुरा ना कोई धर्म बुरा लगता है, ना कोई जात बुराई है। कोई धर्म बुरा लगता है, ना कोई जात बुराई है। जिसने हिंदू धर्म को छेड़ा उसकी कब्र खुदाई है। हमको आग नहीं मुगलों का दिया, हमको आग नहीं मुगलों का दिया, हमको आग नहीं मुगलों का दिया, अपमान जलाता है। कैसे भूले धर्म की हानि मंदिर याद दिलाता है। कैसे भूले धर्म की हानि मंदिर याद दिलाता है। जय श्री राम, बोल अयोध्या धाम की। धर्म बदलने के खातिर सूली